अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह's ब्लेसिंग में खुश आमदीद। आज हम बना रहे हैं सर्दियों के लिए जो नज़ला ज़ुकाम खांसी होता है या कुछ बच्चों में नज़र की कमज़ोरी होती है, बड़ों में भी हो जाती है, उसके लिए एक बहुत ही मुफीद टिप है, बहुत ही मुफीद रेमेडी है। इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो आपको बता देती हूँ। ये चने हैं, भुने हुए चने हैं ब्लैक, ये आधा किलो है। बादाम 1 पाव है और सौंफ आधा पाव है और मिश्री है। इन सब चीज़ों को हम किस तरह बनाएंगे मैं बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने सौंफ को साफ़ कर लिया, तो इसमें कचरा वगैरह कुछ इस तरह की चीज़ ना रहे, तो हम इसको तवे पे बिरिया कर लेंगे। हल्का हल्का सा भून लेंगे इसको। गरम है, हल्की आंच नीचे जली हुई है। ये जल्दी जल्दी हो जाता है, तकरीबन 1-2 मिनट लगते हैं इसको, तो जल्दी से ये सौंफ भुन जाती है। ज़्यादा हमने नहीं इसको करना, फिर इसका जो जायका है वो कड़वा हो जाता है। बस हल्का हल्का इसको गोल्डन ब्राउन करें। ये देखिए हल्की सी ब्राउन हो गई, बस थोड़ी सी देर और है। सौंफ हमारी भुन गई है, देखिए इसको निकाल लेंगे। इसको हम हल्का हल्का सा कूटेंगे तो इसके छिलके अलग हो जाएंगे और इसके चावल जो अंदर से हैं वो निकल आएंगे, जो कि हमें चाहिए। तो ये देखिए ज़रा, इसके चावल थोड़ा सा हमने इसको जब कूटा है हल्का हल्का सा, तो इसको जब ऐसे चटकते हैं चावल अलग और इसकी भूसी अलग हो जाती है। इसको हम निकाल लेंगे। देखिए हमारी सौंफ में से इतना सारा इसका कचरा निकला है और ये चावल इसके साफ निकला है। इसको हम साइड पर रखने के लिए तो इसको हाथों से निकल के इसके छिलके अलग कर लेंगे। मिश्री को भी हम हल्का हल्का सा कूट लेंगे इसमें। तोड़ लेंगे। ये मिश्री को तोड़ लिया, इसमें ऐसे धागा सा होता है, उसको निकाल देंगे। तो देखिए हमारी मिश्री भी कूट गई है। सबसे पहले हम चने डालेंगे ग्राइंडर में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा आधा करके डालेंगे क्योंकि जग में ये सारा नहीं आएगा एक ही बार में। हमारा ये चने और बादाम, मिश्री और सौंफ का मेज़ा तैयार हो गया। माशाल्लाह ये खाएंगे। ये इसका खाने का तरीका ऐसे होता है कि सुबह नहार मुँह आपने खाना होता है 1 चम्मच, और रात को सोने से पहले दूध साथ लें तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और ये आपकी नज़र की कमज़ोरी, नज़ला ज़ुकाम, इस तरह की सारी चीज़ों के लिए बहुत मुफीद है। उम्मीद है आपको आज की हमारी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। ये बहुत मुफीद है, आप भी ज़रूर बनाइएगा और इस्तेमाल कीजिएगा, ख़ुद भी और अपने बच्चों को भी लाजमी दीजिएगा। इस मौसम में ये बहुत अच्छी रहती है, सर्दी में ख़ास करके। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।